12वीं बोर्ड परीक्षा के निरस्त होने के बाद अब देखते हैं प्रदेश में यूनिवर्सिटी और कॉलेजों के छात्रों की परीक्षाओं के लिए सरकार क्या निर्णय लेगी। गुरुवार को कमेटी अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। इस रिपोर्ट पर सरकार का फैसला अंतिम निर्णय माना जाएगा। प्रदेश में लगभग 20 लाख छात्र असमंजस की स्थिति में है। लॉ यूनिवर्सिटी की कुलपति डॉक्टर देव स्वरूप की संयोजक में बनी 4 कुलपति, कॉलेज शिक्षा आयुक्त और ज्वाइंट सेक्रेटरी की कमेटी को यूजीसी, AICTE, NCET और BCI के मापदंडों को ध्यान में रखते हुए 15 दिन में रिपोर्ट देनी है। कमेटी को यह तय करना है कि इस वर्ष कोरोना के हालातों को ध्यान में रखते हुए कोर्स में किस तरह से कमी की जाए। परीक्षा पेपर के विकल्पों की सूची के साथ साथ परीक्षा में लगने वाले समय को भी तय करना है। यह कमेटी शैक्षणिक सत्र के बारे में भी सुझाव देगी, साथ ही साथ रिजल्ट और मूल्यांकन की भी चर्चा करेगी। इस कमेटी के सुझाव को देखते हुए सरकार परीक्षा पर निर्णय करेगी। अब देखना यह है कि क्या सरकार इस वर्ष परीक्षाएं आयोजित करेगी या नहीं। देखते हैं सरकार का क्या फैसला है। शिक्षा से संबंधित और भी जानकारी के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए नमस्कार।